नमस्कार दोस्तों, कुकिंग टाइम चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन चटकीला। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए चिकन। यहाँ पर हमने करीब 1 किलो चिकन लिया है, जिसमें हमने करीब 100 ग्राम दही डाला है। साथ ही इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी और थोड़ा सा नमक। इन तीनों को डालने के बाद हमें इसे अच्छी तरह से मिलाना है। अब इसे हम करीब 10 मिनट के लिए फ्रीजर में रख देंगे। तो चलिए, जब तक चिकन हमारा फ्रीजर में है तब तक हम दूसरी तैयारी करते हैं। एक फ्राइंग पैन में हमने यहाँ पर करीब 100 से 125 ग्राम मूंगफली दाने लिए हैं। इन्हें धीमी आंच पर हमें अच्छे से भूनना है। जब ये पूरी तरह भुन जाए तब इन्हें रगड़कर दाने को हमें अलग कर लेना है। अब एक फ्राइंग पैन में हमने कुछ खड़ा गरम मसाला लिया है। इसमें तेज पत्ता, बड़ी इलायची, सौंफ, जीरा, लौंग और काली मिर्च, इन सभी को हमने डाला है। अब हमें मूंगफली के दाने और गरम मसाले को एक साथ पीसना है। इस बात का ध्यान रहे कि हमने तेज पत्ता अलग कर लिए हैं। पीसने के बाद हमारा मसाला कुछ इस तरह का तैयार हो जाएगा। अब हमें कुछ प्याज भी पीसने हैं। अब एक पतीली में हम सरसों का तेल डालेंगे। जब तेल अच्छी तरह गर्म हो जाए तब इसमें भुना हुआ तेज पत्ता, कुछ इलायची डालेंगे और इसके बाद पिसी हुई प्याज भी इसके अंदर डाल देंगे। प्याज को करीब 5 मिनट भूनने के बाद हम इसमें अदरक का पेस्ट भी डालेंगे। अब प्याज को हमें गुलाबी होने तक भूनते रहना है। जैसे ही हमारी प्याज भुनकर तैयार हो जाएगी, हम इसमें डालेंगे पिसा धनिया, लाल मिर्च पाउडर, नमक, थोड़ी सी हल्दी। साथ में हम इसमें डालेंगे कलर के लिए देगी लाल मिर्च। अब इसे अच्छी तरह मिलाने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। अब जब तक ये मसाला कलर नहीं छोड़ देता तब तक इसे पकने देंगे। जब मसाला पूरी तरह तैयार हो जाए तब हम इसमें हमारा स्पेशल मसाला जो हमने तैयार किया था वो इसमें डालेंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। इस मसाले को भी हमें करीब 1 से 2 मिनट तक पकने देना है। इस बात का ध्यान रहे कि ये मसाला चिपक सकता है, इसलिए इसे बीच बीच में चलाते भी रहें। अब हमें इसके अंदर चिकन डालना है। चिकन को फ्रीजर से डायरेक्ट निकालकर इसमें डाल सकते हैं। साथ ही इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। इस बात का ध्यान रहे क्योंकि हम नमक इसमें पहले भी 2 बार यूज कर चुके हैं, तब नमक की क्वांटिटी थोड़ी कम रखना है। अब इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब इसे 2 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। 2 मिनट के बाद इसको फिर से चलाना है और अब इसमें हम डालने वाले हैं पानी। पानी सिर्फ इतना डालना है कि चिकन की ग्रेवी काफी रिच रहे। पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिलाना है और फिर इसे ढककर हमें पकाना है। 10 मिनट तक हम इसे पकने देंगे और इसके बाद इसे फिर से चलाएंगे। और आखिर में जब ये कलर छोड़ने लगेगा तब समझिए कि आपका चिकन चटकीला पककर तैयार है। ये तैयार हुआ या नहीं, इसके लिए आप एक पीस को निकालकर तोड़कर चेक कर सकते हैं। जब ये पूरी तरह पक जाए तब हमें गैस बंद करके इसको करीब 5-10 मिनट के लिए छोड़ देना है।
और आखिर में आपका चिकन चटकीला तैयार है। अब आप इसका जायका ले सकते हैं।